हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है कृष्णकांत। आप हैं हमारे चैनल ROG। यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं वो है क्लच प्लेट रिपेयरिंग। मीन्स मेरी बाइक में प्रॉब्लम आ रहा है, मैं जब भी क्लच को रिलीज़ कर रहा हूँ वो एक झटके के साथ आगे बढ़ रही है, पिकअप नहीं आ रहा है, क्लच लेवर स्ट्रक हो रहा है कहीं बीच में, जैसे कि क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट आपस में चिपक रही हैं कि फ्रीली मूव नहीं कर पा रही हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना इस चीज़ को अपने हाथों से किया जाए, और उम्मीद करता हूँ कि ये फर्स्ट टाइम मैं करने जा रहा हूँ तो मेरे लिए भी ये थोड़ा सा मुश्किल होने वाला है। बट मैं चाहता हूँ कि आप लोग और आप लोग हम साथ में रह करके इसको करें, और इसके लिए मैंने कुछ टूल्स इकट्ठा किए हैं। जैसे कि जिससे पहले कि हम वो स्टार्ट करें, मैं आपको सारे टूल्स दिखाना चाहूँगा जिससे हम लोग ये स्टार्ट करने वाले हैं। ठीक है, तो आइए मैं आपको एक करके एक टूल को दिखा देता हूँ। सबसे इम्पोर्टेंट टूल जो है वो मेरे पास है इटापारिया का टूल किट। तो इस टूल किट के अंदर मेरे पास सारे तरह के सॉकेट्स हैं, सारे कन्वर्टर्स हैं, और हर तरह का टूल अवेलेबल है जिससे कि मैं मेरी जो बेसिक रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल हो सकती है। मैं ओपन करके आपको दिखाता हूँ। इसमें ये मेरा काफ़ी पुराना टूल है, उसको मैं रिपेयरिंग के लिए यूज़ करता हूँ। और जैसे कि आप देख सकते हैं इसके अंदर सारे बिट्स हैं मेरे पास, और नीचे की तरफ सारे टूल्स अवेलेबल हैं। तो मैं इसको यूज़ करने वाला हूँ सारे सॉकेट्स एंड बिट्स को, रेंचेस को साइड केसिंग खोलने के लिए और ओपन करने के लिए। जो दूसरा हमें टूल जो इम्पोर्टेंट रिक्वायर्ड है CBR 250R क्लच को रिप्लेस करने के लिए, जो उसका बास्केट है, क्लच बास्केट है, उसको चेंज करने के लिए एक सेंटर नट लगा होता है जिसे हमें खोलना होगा, जो 30 mm का होता है। उसके लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ 30 mm का बोल्ट ओपनर, और साथ में ये हैंडल, जिसमें ये ऐसे लग जाएगा और हम लोग उसको खोल पाएंगे। इसके अलावा मैं इंजन ऑयल रखा है मैंने, ये ऑलमोस्ट हाफ है इसमें। इसको मैं जनरली यूज़ करता हूँ लुब्रिकेट करने के लिए, क्लच प्लेट, स्पेशल प्लेट, या फिर किसी भी कंपोनेंट को जिसमें लगाने से पहले हमें उसे लुब्रिकेट करना ज़रूरी है, जैसे कि बेरिंग। तो इसको हम यूज़ करने वाले हैं सिर्फ उसी काम के लिए। बाइक में डालने के लिए मैं इस बार यूज़ कर रहा हूँ यामाहा का इंजन ऑयल, जो कि R15 में यूज़ होता है। इससे पहले जो मैं यूज़ करता था वो था मोटूल 7100, और उसकी कॉस्टिंग थी अराउंड 650। तो वो ऑयल हाफ लीटर में अवेलेबल नहीं है, तो मुझे 1.5 लीटर रिक्वायर्ड था, जिसके लिए मुझे परचेज़ करना पड़ता था 2 लीटर्स की बोतल, मतलब कि ऐसी 2 बोतलें। और प्रॉब्लम ये था कि वो बहुत एक्सपेंसिव है, अराउंड 1300 रुपीज़ 2 लीटर्स के लिए। बट जो अभी यामाहा का जो मैंने चेक किया जो अवेलेबल है, वो हमें मिलता है सिर्फ 400 रुपीज़ में 1 लीटर, जो कि फुल सिंथेटिक है और बहुत ही अच्छा ऑयल है। तो हम लेने वाले हैं अगेन 2 लीटर ऑयल ही लेंगे हम, बट इस बार हमें वो पड़ने वाला है 800 रुपये का। तो वो मैं आपको जब मैं जिस समय मैं डालूँगा बाइक के अंदर मैं आपको दिखाऊँगा। ये फ़िलहाल लुब्रिकेशन के लिए है। और इंजन ऑयल से याद आया कि मैंने बहुत सुना है कि इंजन फ्लशिंग होती है एक चीज़, जिसके अंदर क्या होता है कि जब इंजन चलता है तो कुछ टाइम के बाद इंजन के अंदर कार्बन, या कह सकते हो कि स्लज, जिसे आप कह सकते हो, जैसे कि इंजन ऑयल में जब कोई कंपोनेंट मूव करते हैं मेटल के, तो होता क्या है कि धीरे धीरे वो मेटल्स रब होते हैं, उनमें मेटल पार्टिकल्स बन जाते हैं, घिस के मेल्ट होकर के, नॉट मेल्ट होकर के बट घिस के रब होके आपस में। इसके अलावा जो कंबर्शन चैम्बर में जो कंबर्शन होता है, उससे जो कार्बन जनरेट होता है वो भी उस इंजन के अंदर ही रहता है। जब आप इंजन ऑयल को ड्रेन करते हैं खराब ऑयल का, उसमें एक नया ऑयल डालते हैं, तो उसमें एक्चुअली में होता क्या है कि आप नीचे का बोल्ट खोलते हैं, उसमें से ऑयल निकल जाता है, बट जो मोटे पार्टिकल्स हैं सिर्फ वही बाहर आते हैं, जो छोटे और बारीक पार्टिकल्स हैं वो कहीं ना कहीं अंदर चिपक के रह जाते हैं। अब जो इंजन फ्लश होता है उसका काम ये होता है कि वो इंजन ऑयल को पतला कर देता है, और जैसे इंजन ऑयल गर्म होता है वो ऑयल के साथ मिक्स होकर के सारी बॉडी में वो मूव करता है। इससे क्या होगा, जैसे वो सारी बॉडी में मूव करेगा तो इसमें एक क्लींजिंग एजेंट होता है, केमिकल होता है इसके अंदर, जिससे क्या होता है कि आपका जो बाइक का पूरा इंजन है वो फ्लश एक क्लीन हो जाता है। ठीक है, और सारा कार्बन ड्रेन। तो इसको करने का क्या तरीका है कि पहले आपको दिखाता हूँ कि मैं कौन सा फ्लश यूज़ कर रहा हूँ इस बार। तो जो मैं इस बार यूज़ कर रहा हूँ वो है 3M का इंजन फ्लश। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये है 3M का इंजन फ्लश जो मैं इस बार यूज़ करने वाला हूँ। और ये फर्स्ट टाइम है जब मैं इंजन फ्लश यूज़ कर रहा हूँ, मैंने आज तक कभी यूज़ नहीं किया।
सो लेट्स सी कैसा परफॉर्म करता है ये। और इसको जो यूज़ करने का प्रोसीजर है जो कि इस पर लिखा हुआ है, ये 1.5 लीटर इंजन ऑयल के अंदर ओनली 50 ml यूज़ होता है। तो जैसा कि ये 50 ml ही है तो मैं इस पूरे को यूज़ करने वाला हूँ अपने इंजन में, ठीक है। और एक चीज़ का जो बहुत ध्यान देना है वो ये देना है कि जब भी हम इसको इंजन ऑयल में मिक्स करते हैं, हम लोगों को ध्यान देना है कि इंजन आइडल स्टेट में एटलीस्ट 10 मिनट्स तक चलता रहे। इससे होगा ये कि इंजन ऑयल धीरे धीरे सारे कंपोनेंट तक जाएगा, उसे क्लीन करेगा और उसके बाद हम इसको ड्रेन कर सकते हैं। ओके, नाउ जो इसमें कॉशन है वो ये है कि जब भी आप इसको यूज़ कर रहे हैं प्लीज़ इंजन को रेव मत कीजिए, एक्सेलरेट मत कीजिए। प्रॉब्लम क्या आता है कि ये इंजन ऑयल को पतला कर देता है और इसका जो क्लींजिंग एजेंट होता है वो क्लीनिंग का काम करता है पूरे इंजन के अंदर। जब आप रेव करते हैं तो बहुत ही प्रेशराइज वे में ऑयल फ्लो करता है, जिससे होगा क्या है कि जो आपके सीलेंट्स हैं, जो गैस्केट्स हैं, ये वहाँ से लीक कर सकता है। तो चांसेस हैं कि इंजन में लीक का या फिर इंजन सीज का इशू आ सकता है। तो प्लीज़ मेक श्योर जब भी आप इसको यूज़ कर रहे हैं इंजन को आइडल स्टेट में ही चलाना है, स्टार्ट रखना है, रेव नहीं करना है। ओके, देन इसके बाद मैं साथ में यूज़ करने वाला हूँ ये ग्लव्स। मैं फर्स्ट टाइम ग्लव्स लेके आया हूँ। मैंने सोचा कि हाथ काले पीले करने से अच्छा है क्यों ना ग्लव्स का यूज़ किया जाए। ये एक मेडिकल शॉप पे इजीली मिल जाता है, 60 रुपीज़ का आया है। ये थोड़ा एक्सपेंसिव लगा मुझे, बट स्टिल हाथ काले पीले करने से अच्छा है कि इसका ग्लव्स से बनते हैं। तो मैं देखता हूँ अगर मुझे कंफर्टेबल रहा तो हम नेक्स्ट टाइम से इसी को यूज़ करेंगे और एल्स नहीं तो हाथों से। मेरे पास जो दूसरा मेजर कंपोनेंट है वो ये है कि मेरे पास एक कंप्लीट क्लच सेट है CZ250R का जो कि यूज है। ये कंप्लीट सेट है जो कि यूज्ड है। मैकेनिक ने इसको रिप्लेस करवा दिया ये बोल करके कि ये ख़राब है, बट जब मैंने दूसरा मैकेनिक से चेक करवाया तो उन्होंने बोला कि ये अभी भी यूजेबल है। तो इसको मैंने बहुत लंबे टाइम से संभाल के रखा हुआ था, आई थॉट कि कभी ना कभी मेरे काम आता। तो इसमें जो मैं बस नया मैंने ऐड किया है मैं आपको दिखा देता हूँ। ये पुराना है, इसको हम लोग बोलते हैं क्लच बास्केट। ये कंप्लीट है सेंटर हब और साथ में है प्रेशर प्लेट और क्लच प्लेट। ये भी हमने, ये हमारे पुराने हैं, सॉरी ये हमारे पुराने हैं और मैकेनिक ने बोला है कि ये अभी भी अच्छी कंडीशन में है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे कि एक प्रेशर प्लेट है, मैं आपको दिखाता हूँ कि ये किस तरीके से काम करता है। तो इस पर आप देख पाएंगे, इस पर ये जो डॉट डॉट है दोनों साइड पे, ये फ्रिक्शन के लिए है। जब तक ये बर्न ना हो जाए, ये इसमें से डॉट्स इरेज ना हो जाए या फिर ये बर्न होकर ब्लू ना हो जाए, तब तक आप इन प्लेट्स को यूज़ कर सकते हैं। मेक श्योर ये प्लेट्स सीधी हो, इनमें बेंड ना हो। अगर इनमें बेंड हुआ तो ये स्लिप करेंगे उस जगह पे और आपको प्रॉपर पिकअप नहीं मिलेगा बाइक में। आपको जब फील होगा बाइक में जब आप बहुत हार्ड एक्सीलेट करेंगे। तो मेक श्योर कि ये बेंड ना हो। तो CBR के अंदर ऐसे हम 1 2 3 4 हम लोग ऐसी 4 प्लेट्स यूज़ कर रहे हैं जो कि कंपनी से ही आता है। ये 4 प्लेट्स यूज़ करेंगे हम लोग इसके अंदर। तो मैं सारी चेंज नहीं करने वाला हूँ, जो मैंने अभी जस्ट रिप्लेस करवाया अपने CBR में। मैं पहले उनको चेक करने वाला हूँ, अगर वो सही है, उनमें कोई बैंड नहीं है, कोई बर्न नहीं है, तो मैं इन प्लेट्स को यूज़ नहीं करूँगा और एल्स मैं इनमें से चेंज करूँगा जो भी प्लेट में बर्न होंगी। ये हैं हमारी लेदर प्लेट्स जिनका काम होता है फ्रिक्शन जनरेट करना, फ्रिक्शन प्लेट भी कहते हैं इनको हम लोग। और ये प्लेट्स भी काफ़ी अच्छी कंडीशन में हैं, अभी यूजेबल हैं।
बट मुझे मैकेनिक ने बोला कि वो ख़राब हो गई है, तो मैंने इनको रिप्लेस कर दिया था। बट स्टिल मुझे ये प्लेट सही लगी तो मैंने इनको रख लिया था कि फ्यूचर में ये काम आएंगी। होप सो कि आज अगेन मैं प्रेशर प्लेट और क्लच प्लेट दोनों रिप्लेस कर चुका हूँ बाइक में ऑलमोस्ट 1000 किलोमीटर्स पहले, बट परफॉर्मेंस नहीं हुआ ठीक, तो आज हम कुछ खोल रहे हैं और मैं इनको बचा के लाया हूँ। इनकेस अगर इनमें से कुछ यूज़ हो पाया तो हम यूज़ करेंगे। तो एक्चुअली इसमें ख़राब होने वाला है क्या? तो इसमें ख़राब होने वाला कुछ भी नहीं है। इसके ऊपर ये लेदर है, मैं आपको पास से दिखाता हूँ। इस पर ये लेदर्स हैं, जब ये घिस जाते हैं, जब ये घिस जाएंगे उस वक्त पे हमें इन्हें रिप्लेस करना होता है। चेक करने का तरीका है, जब आप इनको हाथ लगाएंगे तो ये फिनिश नहीं, ख़त्म हो जाएंगे, ये स्मूथ हो जाएगा सब। अगेन द सेकेंड थिंग, जो इसके ऊपर आपको ये जो एजेस हैं ये भी रब हो जाएंगे आपके सेंटर हब से, जिसकी वजह से आपको मालूम पड़ेगा कि ये रिप्लेसेबल है ना, आप इन्हें रिप्लेस कर सकते हैं। तो ऐसे हम यूज़ कर रहे हैं इसमें 1 2 3 4 एंड 5 प्लेट्स हम लोग यूज़ कर रहे हैं CBR के। जो हमने नया लिया है वो है सेंटर है। अब इसके अंदर ख़राब होने वाला क्या है जो हमें इसे रिप्लेस करना पड़ता है, लेट मी शो यू। जो आप इसके सरफेस को देखेंगे, ये जो सरफेस है इसका, ये पार्ट प्लस में इसका ये पार्ट, ये दोनों ही पार्ट इसके साथ ऐसे रब होती हैं। होता क्या है कि ये भी रब होती हैं और ये भी रब होती हैं, जो कि ये एल्युमिनियम के बने हुए हैं, तो इनका सरफेस भी रब होता है और यहाँ से एयर जाते हैं। जिससे क्या होता है, यहाँ पे एक डेप्थ आ जाती है, उसकी वजह से फ्रिक्शन प्लेट के ऊपर प्रॉपर ये फिक्स नहीं हो पाता है और आपको प्रॉपर पिकअप नहीं मिलता है, ये स्लिप करता है इसके ऊपर। तो इसके लिए जब भी ये रब होगा उसको चेंज करना है। तो मेरी बाइक में वो एक पुराना लगा हुआ है, मैंने लास्ट टाइम सिर्फ क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट चेंज किया था, ये चेंज नहीं किया था। प्लस में मैंने ये बास्केट भी चेंज नहीं किया था। अब इस बास्केट के अंदर एक ये हल्का प्ले होता है, मेक श्योर ये प्ले एक्सेप्टेबल है, बट जो यहाँ पे स्प्रिंग है, ये स्प्रिंग, इन स्प्रिंग के अंदर प्ले नहीं होना चाहिए, ये नहीं हिलने चाहिए स्प्रिंग्स। अगर ये हिल रही है तो प्रॉब्लम है। जब ये ख़राब होगा आपका तो आपको प्रॉब्लम आएगी, गेयर शिफ्टिंग हार्ड हो रही है, स्मूथ गेयर शिफ्टिंग नहीं हो रही है। प्लस में जब भी आप गेयर शिफ्ट कर रहे हैं ये नॉक आवाज़ आ रही है, हर बार ये एक्सीडेंट करने पे नॉक से आवाज़ है, नॉक आवाज़ आ रही है इंजन से, तो इसका मतलब है आपका बास्केट ख़राब है। तो अभी हम इस बास्केट को रखा है हमने संभाल के, इनकेस अगर वो बास्केट ख़राब हुआ तो मैं उसको इस तरह स्वैप करूँगा। अभी नहीं ये यूज़ बास्केट है पहले का, लेकिन जिस टाइम पे इसको रिप्लेस किया गया था उस टाइम पर उसको प्रॉब्लम नहीं आ रही थी ना, अभी प्रॉब्लम इसमें आ रही है। तो मैं उसको प्रॉब्लम आ रही है तो मैं देखूँगा, अगर वो ख़राब हुआ तो हम इसको उससे स्वैप कर देंगे। इसके अलावा हमारे पास है पेट्रोल, इसमें पेट्रोल और डीजल मिक्स है। मैं जब खोलूँगा इंजन को तो मैं उसके कंपोनेंट्स को इससे क्लीन करने वाला हूँ। मैंने पेट्रोल और डीजल इसलिए मिक्स किया है कि पेट्रोल बहुत हार्श होता है कंपोनेंट्स के साथ, और डीजल जो होता है वो लुब्रिकेशन की तरह काम करता है, एक स्मूथनेस, एक स्मूथिंग इफेक्ट बनाता है एक कंपोनेंट्स के ऊपर। तो दोनों मिक्स होकर के दोनों की प्रॉपर्टी यूज हो जाएगी, तो इसलिए मैं मिक्स यूज़ कर रहा हूँ। इसके अलावा जो मैं सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यूज़ कर रहा हूँ वो है मेरा अपना इंजन ऑयल। हाँ जी, ये बाइक में नहीं पड़ने वाला है, इसकी ज़रूरत मुझे पड़ने वाली है, क्योंकि इतना धूप है, इतना काम करने में बहुत मेहनत लगने वाली है। चलिए, तो फिर मैं आपको मिलता हूँ डायरेक्ट बाइक के पास 5 मिनट, कुछ खा लेता हूँ मैं। 5 मिनट में आपको मिलता हूँ बाइक के पास, और फिर हम ये सारा काम करेंगे उसके अंदर। पहले हम चलाएंगे इंजन फ्लश, उसके बाद ही हम इंजन को खोलेंगे। मेरे पास बस एक चीज़ नहीं है, वो है कैस्केट। तो हम ध्यान देंगे कि ये कैस्केट डैमेज ना हो, बहुत ही आराम से खोला जाए, और अगर हमने ध्यान नहीं दिया वो गैसकेट डैमेज हो गई तो बहुत प्रॉब्लम आने वाली है। चलिए, तो ये सब बातें हम करेंगे बाइक के पास। हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं 3M का इंजन फ्लश, और एज़ पर इंस्ट्रक्शंस ये पूरा 50 ml का बॉटल 1.5 लीटर में कंज्यूम हो जाता है।
CBR 250R के अंदर जो इंजन ऑयल होता है वो है 1.5 लीटर, तो इसलिए हम यहाँ पे पूरी बॉटल कंज्यूम करेंगे। हमने इंजन फ्लश ऐड कर दिया है। अब हम इंजन को स्टार्ट करेंगे और 10 मिनट्स के लिए इंजन स्टार्ट रहेगा। तो ध्यान रखना है कि हमें रेव नहीं करना है, इंजन को आइडल स्टेट में 10 मिनट के लिए चलते रहने देना है। अब जो यहाँ पे ग्लास दिया हुआ है इंजन ऑयल का लेवल देखने के लिए, आप उसमें देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा कार्बन जो ऊपर इंजन में था वो नीचे आ रहा है उस क्लीनिंग की वजह से। और जैसा कि आप टाइम देख पा रहे हैं, मैं इस इंजन को अभी कम से कम 10 मिनट के लिए बिना रेव किए आइडल स्टेट में स्टार्ट रखने वाला हूं, और उसके बाद फिर मैं इसका इंजन ऑयल ड्रेन करूंगा और देखेंगे हम लोग कि इंजन की क्या कंडीशन है। तब में भी आप देख सकते हैं कि इसके अंदर कितना काला इंजन ऑयल निकला है। इंजन के साइड कवर को खोलने से पहले हमें यहाँ से कूलेंट निकालना होगा, वरना ये सारा कूलेंट वेस्ट हो जाएगा। अब जैसा कि आप देख रहे हैं ये क्लच सेंटर है, और इसके जो सरफेस है जो कि क्लच प्लेट को टच करता है वो बुरी तरीके से स्क्रैच्ड हो चुका है, डैमेज हो चुका है। हमें इसे रिप्लेस करना होगा। अब पुलर की हेल्प से हम इस इंजन के सेंटर नट को ओपन करेंगे, और ये 5 फेस का पुलर है। ये क्लच सेंटर को होल्ड करेगा ताकि हम सेंटर एक्सल नट जो है, जो बीच में नट लगा हुआ है, उसको निकाल सकें। .24 mm का हम लोग यहाँ पे सॉकेट यूज़ कर रहे हैं सेंटर नट को ओपन करने के लिए।
यहाँ पे हम क्लच बास्केट का वॉशर और जो इसका निडल बेयरिंग है दोनों को ही चेक करेंगे कि दोनों सही कंडीशन में है या नहीं। अगर ख़राब होंगे तो उन्हें रिप्लेस करना होगा, और अगर वो सही है तो हम उनको वापस वैसे ही लगा देंगे। अब यहाँ पे आप जैसा देख सकते हैं कि मैं चेक कर रहा हूँ, यहाँ पे जो आपका बास्केट है उसके कोई भी उसका स्प्रिंग लूज़ ना हो। अगर लूज़ होता है तो हम उसको चेंज करेंगे, जो कि बास्केट हमारे पहले से रखा हुआ है। और यहाँ पे इसका जो एक स्प्रिंग है वो लूज़ है, तो इसलिए हम इस बास्केट को रिप्लेस कर रहे हैं। जिस ऑर्डर में क्लच प्लेट एंड प्रेशर प्लेट्स को रिमूव किया था उसी ऑर्डर में उनको वापस लगाना है। ये इंजन बैली में लगने वाला फ़िल्टर है। इसके थ्रू इंजन ऑयल फ़िल्टर होता है, जो भी क्लच का कचरा है या फिर जो भी गंदा निकलता है वो सब फिल्टर होकर यहाँ रुक जाता है, तो इसे भी क्लीन करना है। अब हमने यहाँ पे जो इंजन कवर है, अब देख पा रहे होंगे आप कि उसका बास्केट का जो गैस्केट है वो बिल्कुल सेफ़ है, तो हमें यहाँ पे नए गैस्केट की ज़रूरत नहीं है, हम इसी गैस्केट को यूज़ करेंगे। ये है यामाहा का इंजन ऑयल जिसकी मैं बात कर रहा था। ये 425 रुपीज़ का है और मोटूल से हाफ कॉस्ट में आता है और ये उतना ही बढ़िया काम करेगा। इसमें जो नहीं है वो है ईस्टर, जो कि मोटूल 7100 में आता है साथ में, बट जो कि मैं लास्ट टाइम मैंने यामाहा का ये ऑयल यूज़ किया है, यामाहा का ल्यूब, सो मैं इस बार भी इसी को यूज़ करने वाला हूँ। लास्ट टाइम इसने बहुत बढ़िया काम किया था। ये मोटूल का कूलेंट है, इसमें पहले से ऑलरेडी वाटर मिक्स आता है, सो ये हम डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं। तो मैं अभी इसके अंदर इसका कूलेंट भी ऐड कर रहा हूँ।